पीपल्स पार्टी और नून लीग का गिलगित बल्तिस्तान में मिलकर हुकूमत बनाने का फैसला। जराये का कहना है जीबी में पीपी का नून लीग से इत्तेहाद पीडीएम तर्ज पर होगा। वजीर आला पीपल्स पार्टी और गवर्नर नून लीग का होगा। वजारतों की तकसीम का 60 और 40 का फॉर्मूला होगा। 24 में से 21 नशिस्तों के नताइज आ गए। पीपी उम्मीदवारों ने 9 सीटों पर कामयाबी समेटी। मुस्लिम लीग नून 4 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर। साबिक वजीर आला और लीगी रहनुमा हाफिज हफीजुर रहमान भी अपनी नशिस्त जीत गए। 7 आजाद उम्मीदवारों ने मैदान मारा।